नमस्कार। अभी मैंने हाल ही में जल नीति का प्रयोग करा अपने कफ़ और कोल्ड को मिटाने के लिए। इसमें मेरा साथ और एज अ ट्रेनर श्वेता मैम ने दिया। पहले मुझे भी लगता था, ऐसी मेरी धारणा थी कि जल नीति सिर्फ टॉप क्लास योगी ही कर सकते हैं जिनको योग में काफ़ी एक्सपीरियंस है। पर श्वेता मैम के प्रॉपर गाइडेंस से और ख़ुद की इच्छा शक्ति से मैंने जल नीति का प्रयोग करा और मेरा कफ़ एंड कोल्ड एक दिन में सही हो गया।